दोनों ही ले लो, बहुत ही ज्यादा फेफड़ा कमजोर है, खाली पेट स्वासारी वटी या स्वासारी गोल्ड खाने के बाद ब्रोनकोम और कर्क्यूमिन गोल्ड, बस बात बन गई। मैंने जिनका 90% तक फेफड़ा खराब हो चुका था उनको ठीक किया, और परेशान रहते हैं। मुंह में डाल लिया करो, ब्रोनकोम अपनी जेब में रखा करो। चूसने के लिए मैंने बहुत चीजें बताई, 30 सालों से मैं बता रहा हूं। मुलैठी, काली मिर्च, मिश्री, लौंग थोड़ा भून करके, और तुलसी, हल्दी, अदरक का टुकड़ा भी उसके साथ लेकर के एक डब्बे में रख लो और चूसते रहो। कितना ही भयंकर कफ, कोल्ड, खांसी पूरा ठीक हो जाता है। ये मैंने किया है पिछले 30 सालों से। रेडीमेड में मैंने फिर बताया लौंग आदि, खदरा आदि वटी जो ट्रेडिशनली बनाते थे उससे भी हमने लोगों को ठीक किया। फिर कंठामृत मुंह में डालते ही खांसी में तुरंत रिलीफ हो जाता है। शिला तुलसी ड्रॉप मुंह में डालते ही खांसी ठीक हो जाती है शिला तुलसी से। दूध में हल्दी और शिलाजीत, शिलाजीत हमने लिक्विड भी बना दिया है। शिलाजीत लिक्विड डाल दो, दूध में हल्दी, शिलाजीत और च्यवनप्राश का सेवन करो, खांसी ठीक हो जाती है। पतंजलि बाम यहां लगा लो, और पतंजलि बाम लगा भी सकते हो, और नहीं तो दिव्य धारा सूंघ लो। ये अपने घर में रखनी चाहिए कुछ चीजें तो। लेकिन इन सब में सबसे ज्यादा उपयोगी मैंने 2 औषधियों को पाया, स्वासारी वटी या स्वासारी गोल्ड। बहुत ज्यादा बड़ी है तो स्वासारी गोल्ड ले लो। ये एक एक साधन बता रहे हैं आपको, एक एक रोग, उसका कारण और उसका निवारण। आपका कफ, कोल्ड, सर्दी, जुकाम, एलर्जी, लंग फाइब्रोसिस, सार्कोडाइटिस, दमा कब गायब हो गया आपको पता ही नहीं लगेगा। ये जो ब्रोनकोम है ना, इसको मुंह में डाला करो, बहुत जबरदस्त है ये ब्रोनकोम।